नंदिनी जी, आपको और आपके पूरे परिवार को नया साल 2024 की हार्दिक शुभकामनाएं। नंदिनी जी, हेलो नंदिनी जी, आपकी खास दोस्त आपको हैप्पी न्यू ईयर की बधाई देना चाहता है। कृपया करके अपना फोन रिसीव कर लीजिए नंदिनी जी। प्लीज पिक अप द कॉल नंदिनी जी, एंड हैप्पी न्यू ईयर